हाउ आर यू? आई होप ऑल ऑफ यू फाइन। किड्स वर्ल्ड प्री स्कूल ऑनलाइन एजुकेशन चैनल में आप सबका स्वागत है। किड्स, आज हम राइम्स एंड स्टोरी पढ़ेंगे। हम एलकेजी के स्टूडेंट हैं, बरोबर? तो आप अपना बुक्स ओपन कीजिए और पेज नंबर 9 निकालिए। पेज नंबर 9 पर हमारा राइम्स है पिगी ऑन द रेलवे लाइन। तो रेलवे पर जो ट्रेन चलती है छुक छुक करके, आप सबने देखी है ना? हाँ, तो वो पटरी पर कैसे चलती है, पिगी वहाँ कैसे आता है और क्या होता है, ये हम सब इस राइम से हम देखेंगे। ओके, तो आप सब रेडी हैं? आर यू रेडी फॉर दिस राइम्स? ओके, तो चलो पहले हम वीडियो देख लेते हैं। Piggy on the railway line, picking up stones. Down came the engine and broke Piggy's bones. Up like the little piggy, that's not fair. Oh, like the engine driver, I don't care. ओके, कैसा लगा? अच्छा लगा ना? मज़ा आया ना? हाँ, तो क्या देखा हमने? वो पिगी रेलवे लाइन पर गया था और बीच में आ रहा था, तो उसके बोन्स टूट गए। देखा ना आपने? हमें ट्रेन के पास नहीं जाना चाहिए, दूर से ही उसको देखनी चाहिए। और फिर ट्रेन ड्राइवर तो क्या करेगा? तो वो बोलता है आई डोंट केयर। ओके, तो आपको मज़ा आया ना? मुझे भी बहुत मज़ा आया। ओके किड्स, बाय बाय, नेक्स्ट मिलेंगे।